ओके स्टूडेंट्स, तो अब तक हम लोगों ने चैप्टर नंबर 6 अनएम्प्लॉयमेंट में क्या पढ़ा, आज हमारा लास्ट डे है। लास्ट डे क्यों, एक ही टॉपिक बाकी है। तो आज के लेक्चर में सब रिपीट कर देते हैं फटाफट, शॉर्ट रिपीटेशन। अनएम्प्लॉयमेंट का मीनिंग क्या, पर्सन वॉन्ट टू वर्क बट डोंट गेट वर्क, इन शॉर्ट अनएम्प्लॉयमेंट इज दैट। नाउ सेकंड सिचुएशन, नेक्स्ट इज टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। नाउ ऑन विच बेसिस वी आर कंसिडरिंग पर्सन इज अनएम्प्लॉयड, विच आर द बेसिस। सो दैट इज फोर बेसिस, फोर मेजरमेंट ऑन दैट ऑन विच बेसिस वी कैन अंडरस्टैंड अबाउट द अनएम्प्लॉयमेंट। फर्स्ट बेसिस टाइम, सपोज पर्सन हैज अ टाइम टू वर्क बट डोंट गेट वर्क फॉर फुल टाइमिंग। Suppose person getting work less than 28 hours in a week, it means he is called intensively unemployed person. So one marker question, intensively unemployed means what? Less than 28 hours a week he getting work. Now less intensive means 28 hours to 42 hours a week, then he is less intensive. And more than 42 hours, if he get work, it means the person is employed, not unemployed. Unemployed means less work by considering time. Next thing, by considering income. If person required 30,000 rupees, here example given. Person required 30,000 rupees for his family, but earning only 15,000, it means person is unemployed. Definitely he is unemployed because he has a problem to survive in the market, and that's why income is less. On the basis of income he is unemployed. He is getting income but less income, which is required actually for his family. Next, willingness. Person want to work but don't get work, so it is depend on willingness. Second, person is capable for good quality job but not getting job as per his quality, that is also unemployment. Willingness to work as a charter accountant but not getting work for that work. Next, productivity. It means person can produce 20, 50, 60 units, but during the period he is not producing any or cannot use maximum capacity. As per his capacity, he can produce 50 units, but only 20 units are produced. It means under production. So productivity, as per productivity, our unemployment is considered. So on which basis unemployment is considered? On four basis: time base, salary base, income base, then willingness, and last productivity. On this four basis we can understand about the unemployment. Now if we are considering workforce, and who is workforce for employment purpose? Person who is aged person, senior citizen person is not included in our workforce. Employment purpose, they are not considered. Children's are not considered. Weak person who cannot work, they are not considered. Except this, all the persons are considered for employment purpose. If they are not getting work, then they are unemployed. But for weak persons, senior citizens, children, they are not a working force. If they are unemployed, then don't worry about them. And if person don't want to work,
even they are not considered for employment purpose. Now, types of unemployment: open unemployment, ready to work, don't get work, open unemployment, simple. This is the short repetition. Under unemployment, can work for more hours but don't getting work for that particular hours. That is under unemployment. Next, disguise unemployment, hidden. Requirement of person is 10 persons required, but there is 12 persons are employed. It means 2%, because of 2% production is not increasing. It means it's a disguise unemployment. Cyclical unemployment, due to economic up down, boom and recession situations, some persons are unemployed. That is generally for short term. Again, economy grow, again employment get by that particular persons. So cyclical unemployment. Then after, frictional unemployment. Frictional means because of technology changes, because of fashion changes. As per that situation, we have to change our goods, products. Here example given, smartphones are replaced by old keypad phones. So companies who are producing keypad phones, they have to produce smartphones. They have to adopt new technologies. If they are not accepting that new technology, then they will out from the market. We know about Nokia. Nokia was king of the market, but now no. Now many other companies are there who are producing smartphones. Nokia had not accepted, and that's why that company faces the many problems. Now trying to come in the market. So it's a frictional unemployment. Now, these are the types of unemployment. First, what is unemployment? Second, types of unemployment, their basis. Now, causes of unemployment that we have already discussed. Why unemployment arises? First is high rate of population growth, population increasing in our country. That's why. That is the problem. Slow rise employment opportunities. Our economic growth is there, but as per economic growth, employment opportunity is not created. That is the slow rise in employment opportunity. Low rate of saving and investment. Per capita income of the persons are low. They cannot save, they cannot invest, so employment opportunity not created. Capital intensive products technique. It means, instead of employing laborers, we are purchasing new machines, and by using machines we are increasing our production. So laborers are ultimately unemployed. If that laborers are appointed for the production process instead of machines, then labor intensive production technique is called. But here laborers are not used, machines are used. So it's a capital intensive production technique is there. And that's why I can say, because of machines, laborers are unemployed. So this is also capital intensive production technique is a reason for unemployment in the market. Next one, lack of vocational education. Practical education is not provided to our students. So education system problem is there, and that's why it's a creation of educated unemployment. Reason for educated unemployment. If we need a job, then we have to get training from the company, and then we are getting job. This is the really the problematic situation for our country. Next one. Lack of manpower planning. We have best manpower, but we cannot manage them. We cannot utilize their power, and that's why persons are unemployed. This all the things are discussed earlier. Just we are repeating today only because today is the last day for this chapter. Only one topic is remaining. So repeating whole topic and then after new topic. Then after, inefficiency of public sector. If we are talking about public sector, it means government sector.
persons are working in public sector but not giving their best to develop public sector because they are safe to get their salaries. Production done, not done, quality produced, not produced, inefficiency is there. And that's why unemployment is created. Public sector cannot be developed. New opportunity cannot be created. So inefficiency of public sector is there. Now next one, negligence toward agriculture sector. We are not concentrating on agriculture sector. We are not thinking about development of agriculture sector. So that is also a problem. Now, low mobility of workers. Workers are not ready to go from one area to other area. Rural area person cannot think for urban area because they have a problem of house in urban area. Expense, how they are bearing expenses to live in urban areas. Urban area educated person is not ready to go in rural area. Why? Because they are not used to with the rural areas. They think they need work in urban area only, city area only. If they are getting work, then okay. Otherwise, they select unemployment. If they are not getting work in cities, they are not doing work, but not try to accept. Never accepting go to rural areas. This is the situation. Low mobility of workers. Person is not ready to go from one area to other area. That is reason behind it. Because of language, because of religious, because of caste, because of family, social reasons. These are the reasons why they are not ready to work in other area. Going ahead, lack of infrastructure facility. This is also unemployment reason. Roads, road facility, transport facility, education system, lack of education system. Unemployment is created. These are the 10 reasons of unemployment. Now, which are the steps taken by government? So, measures to reduce unemployment. How unemployment can be reduced? So, first step, population. Population control. If population reduce, automatically employment not needed. Second one, increase in rate of economic development. If economic development increase, its rate increase, automatically employment generated. Yes, that is the fact. Economic rate is increasing, but as per economic rate, our employment generation is very low. Our employment generation is very low. But yes, if it is increasing every year, some employment generation should be there. So increase in rate of economic development. Employment-oriented planning. Many plannings are done for employment-oriented only. Small and cottage industries are supported by government so that they can develop their own self, themselves, and doing business in the market. So employment-oriented planning is there. Going ahead, employment-oriented education. Now, we have already discussed for this also. Give that type of education that is called vocational education is required. That is given and automatically development can be seen. So this is the step. Development of cottage and small scale industry. This is also discussed. If small scale industries are supported by government, their development, because of their development, their area's development is possible and employment opportunity is created. Extension of infrastructure facility. Infrastructure develop karo. Road facilities, electricity supply, housing facilities, health, education. If this infrastructure facilities are developed, extended, then automatically employment opportunity is created.
speed and expansion of green revolution in agriculture sector. Use good quality products, good quality seeds for manufacturing process in agriculture sectors. New technologies is given to farmers so that they can produce very, very best way and getting the best quality product. So that automatically they are improved. So seeds and expansion of green revolution in agriculture sector. And by this, we can create employment opportunity in each and every area. In short, I can say, suppose we have a population, then utilize that population for development. Give work to each and every person who need work. If they don't have a quality, give training to them, then use them for that particular purpose. Automatically development can be seen in the country. This steps should be taken. Okay, now some steps also taken by government. Yes, beta. सर जैसे चाइना का भी पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है पर वो एक डेवलप्ड कंट्री है, उसके पीछे का रीजन आपको पता है क्यों? नहीं सर, एक बार जो हमारे प्रेसिडेंट रह चुके हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम सर, वो एक बार वो दे रहे थे, स्पीच दे रहे थे, और वो क्या सब जगह पे वर्ल्ड वाइड टेलीकास्ट हो रहा था अलग अलग ट्रांसलेशन के साथ उधर, मतलब लैंग्वेज के अकॉर्डिंग. तो उन्होंने कहा था कि हमारे जो देश की पॉपुलेशन है ना, अगर वो ज्यादा है तो उसको कमजोरी मत समझो, उसको ताकत बनाओ. तो चाइना की भी हमसे ज्यादा पॉपुलेशन है, तो उन्होंने उसको उस चीज को सीरियसली लिया है और उसके बाद से उनका वो जनरेट ज्यादा हुआ है. बराबर ऐसा हमको बताता था स्कूल में. बराबर यही बात तो हमारी हुई थी ना, कि मैंने बताया था कि आप पॉजिटिवली सोच सकते हो दोनों चीजों को, यानी आप पॉपुलेशन कंट्रोल करने के बारे में मत सोचो. पॉपुलेशन हमारी वर्क फोर्स है, अगर उसको अच्छी जगह पर यूटिलाइज कर लिया तो हम लोग उसी का यूज करके हर एरिया को डेवलप कर सकते हैं. मैंने पहले भी बोला, जहाँ पे पॉपुलेशन है, हम बोल रहे हैं यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी नहीं है, वहाँ के पॉपुलेशन को काम दो वही डेवलप करने के लिए, वो ऑटोमेटिक डेवलप करेगा क्योंकि उसके घर के आगे रोड बन रहा है, उसके घर के आगे इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटी मिल रही है, उसके घर के आगे पानी मिल रहा है. अगर ये फैसिलिटी का काम उन्हीं से करवाया, उनको पैसा भी दिया, तो वो खुशी खुशी काम करेंगे. और वो अच्छे से भी करेंगे कि हमारे घर के पास हम खराब क्यों करें. मैं वही बता रहा हूँ, आज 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 कोई भी घर देखो, इवन सिटी एरियाज में, अगर आपके आपको कचरा फेंकना होगा ना, आप सामने वाले के घर पे आके डाल के आओगे, लेकिन अपने घर के आगे नहीं डालोगे, या तो अपने घर के बाहर फेंकोगे, भले दीवाल एक ही है लेकिन दीवाल के बाद बाहर फेंकोगे. ऐसे बहुत सारे लोग देखे होंगे, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ सब ऐसे हैं, लेकिन ऐसा बहुत सारे लोगों का देखा होगा. तो उन्हीं लोगों को, उन्हीं के घर के आगे अगर अगर गवर्नमेंट वाले रोड बनाने आते ना, तो उसके घर के आगे ए यहाँ पे ठीक से डालना, यहाँ पे ठीक से ऐसे करना, वो बोलेगा. हाँ सर, अगर वो बोलेगा तो अगर हम उन्हीं से काम करवाएंगे, उन्हीं का डेवलपमेंट करेंगे, वो डेवलपमेंट के लिए उसको पैसा भी देंगे, तो डेवलपमेंट बहुत फास्ट हो सकता है. हाँ सर, वो हमको पावर बनाना है. यही बात हमारी लास्ट लेक्चर में हुई थी जतिन. हाँ जी सर, लास्ट लेक्चर में शायद तू एब्सेंट था ना. नहीं सर, मैं एब्सेंट था. हाँ, तो वो जो उसी लेक्चर में यही डिस्कशन हुआ था कि पॉपुलेशन को ताकत समझो, उसको कम करने की बात, कमजोर हाँ, फोर्स बनाने की बात करनी है. और चाइना की ही बात, ये मुझे पता नहीं था कि हमारे एपीजे अब्दुल कलाम जी ने भी ऐसा बोला था, ये मुझे पता नहीं था. बाकी हाँ, ये बात सही थी कि मैंने चाइना का ही एग्जाम्पल लिया था कि उनके पास भी वही वर्क फोर्स है और वो लोग बेस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, उसका रीजन है. ठीक है, हाँ सर, चलो. तो ऊपर वाले ने मेरे को जो दिया, वो ऐसे बड़े आदमी की सोच जो है वो मेरे दिमाग में दी, जो आप लोगों को मिली, ये तो अभी मुझे जतिन ने बताया, मुझे नहीं पता था. हम लोगों ने जो लास्ट टाइम डिस्कशन किया वो यही था कि चाइना क्यों ऐसा है, उसने उसको वर्क फोर्स बनाया हुआ है. ठीक है, तो हमारे देश में ये स्टेट प्रोग्राम्स है जो अनएम्प्लॉयमेंट को सॉल्व करने के लिए किया गया है. अब हम लोग ये डिस्कशन कर रहे हैं.
हाँ जदिंचल पढ़ बेटा, ये यहाँ से पढ़ना बाकी है और यही चीज बाकी है पूरे चैप्टर में, फिर हम अनएम्प्लॉयमेंट खत्म। ठीक है सर। In 1951, five-year plan started in India. It was thought at the time with the steps of planning and economic development. The problem of unemployment can be solved, but in the first four-year, five-year plan, the thought proved to be wrong. As a result, from fifth five-year plan, various employment-oriented schemes like Integrated Rural Development Program, Food Against Work, जवाहर रोजगार योजना, नेहरू रोजगार योजना, स्वर्ण जयंती, ग्राम स्वरोजगार योजना, स्वर्ण जयंती सहचर रोजगार योजना, ट्रेनिंग टू रूरल यूथ फॉर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वर स्टार्टेड टू सॉल्व प्रॉब्लम्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी प्रोग्राम, मगनरेगा, स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम, स्किल इंडिया, मेक इन इंडिया and mudra, many employment oriented schemes were implemented. Some of them are as below. Okay, any government ne ye sab schemes pehle se hi banayi hai, bahut sare time se chal raha hai ye sab cheeze. Narendra Modi ji aaye, make in india banaya, to ye pehle se tha hi, koi nayi baat nahi thi, lekin unhone thoda develop zyada karne ki koshish ki. उन्होंने हर हर किसी के दिमाग में डाल दिया मेक इन इंडिया मेक इन इंडिया मेक इन इंडिया, लेकिन था ही, मैंने आपको बोला था आईटीआई क्या करती है, प्रैक्टिकल नॉलेज सिखाती है, उसमें ये सब बनाने का काम करवाती है, पहले से ही था, मैं छोटा था तब से देख रहा हूं, तो ये कोई नई बात नहीं थी, ये सब चीजें थी, सिर्फ नाम बदल के नई नई चीजें लाए ऐसा बताया गया है, बाकी हर चीज था। हाँ बेटा कुछ बोलना है क्या जतिन? नहीं सर। ओके, तो ये सब हमारे प्रोग्राम्स जो स्टेट प्रोग्राम्स है, स्टेट प्रोग्राम इसको इसीलिए बोल रहे हैं, डिसाइड तो सेंट्रल गवर्नमेंट करती है, लेकिन हर स्टेट में अलग अलग प्रॉब्लम होते हैं, तो हर स्टेट के हिसाब से वो चीजें बनाई गई है, तो ये सब चीजें सब लोगों को काम देने के लिए बनाया था। उसमें से पहला है महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट, जिसको मनरेगा बोलते हैं, जी थोड़ा साइलेंट खा जाना है, लेकिन मगनरेगा बोलोगे तो चलेगा, ठीक है, समझने के लिए कि हमको स्पेलिंग मिस्टेक ना, तो नरेगा उसको बोलते हैं शॉर्ट में, तो नरेगा बोलेंगे। तो ऑन फेब्रुआरी 2006 नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट वॉज स्टार्टेड विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट टू द रूरल पीपल रिसाइडिंग इन बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट ऑफ कंट्री, जो रूरल एरिया में रहते हैं उन लोगों को ये काम देने के लिए बनाया गया था, तो ये एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी तो था। नरेगा वॉज चेंज टू मगनरेगा ऑन 2 अक्टूबर 2009, यानी समझ में आ गया, पहले नरेगा था ही, उसका नाम खाली बदल गया मगनरेगा, महात्मा गांधी आगे लगा दिया, बाकी चीज तो वही था। टू मेक दिस प्रोग्राम सक्सेसफुल गवर्नमेंट डिक्लेयर्ड 2 फरवरी एज एम्प्लॉयमेंट डे, उस दिन को क्या बता दिया, ये एम्प्लॉयमेंट डे है, वन मार्कर क्वेश्चन। 2 अक्टूबर यानी गांधी जयंती, गांधी जयंती को उन्होंने खाली डिक्लेयर किया एम्प्लॉयमेंट डे, पहले नहीं था ऐसा नहीं है, पहले भी था अब भी है, सिर्फ नाम बदल दिया और बोल दिया मैंने ये किया, सिर्फ एडवर्टाइज किया और कुछ नया नहीं किया, जो था वही था। इन दिस प्रोग्राम एटलीस्ट 1% फ्रॉम ईच फैमिली इज गिवन गारंटी ऑफ गेटिंग एम्प्लॉयमेंट फॉर 100 डेज इन अ ईयर। अब एक बात याद रखना स्टूडेंट्स, एक्चुअली ये डेज अब थोड़े बढ़ चुके हैं, मुझे परफेक्ट नहीं पता है, शायद 120 डेज का ये हो चुका है, ऐसा कुछ था, डेज बढ़ाए थे बाद में, परफेक्टली याद नहीं है, लेकिन हाँ एग्जाम के लिए 100 डेज याद रखना है। One third employment is reserved for female under this scheme. Female के लिए fix रखा हुआ है कि अगर 3 लोगों को रखा है तो उसमें एक female होना जरूरी है, reserve है। It was recommended to provide minimum wage for physical labor. ये physically काम करते हैं, ऐसे labors की बात है। Moreover, labors should be provided wages within 7 days. 7 दिन में उन लोगों को पैसा मिल जाएगा।
लेबर शुड बी गिवन एम्प्लॉयमेंट विद इन 5 किलोमीटर फ्रॉम दैट रेसिडेंस, वो जहां पे रहते हैं ना उनके 5 किलोमीटर के अंदर अंदर ही उनको काम करना है. इफ लेबर्स आर गिवन एम्प्लॉयमेंट बियॉन्ड दैट डिस्टेंस, अगर 5 किलोमीटर से ज्यादा उनको जाना पड़ा, 10% एक्स्ट्रा वेजेस आर गिवन टू देम, उन लोगों को 10% एक्स्ट्रा दिया जाएगा. लेबर्स वर्किंग अंडर दिस स्कीम आर प्रोवाइडेड जॉब कार्ड विच इज वैलिड फॉर 5 years, वो 5 सालों के लिए वैलिड होता है. यानी उन लोगों को कार्ड दिया जाता है, वो कार्ड देके उस पर लिखा जाता है कि ये इतने दिन काम किया उसने, पूरे साल का जो होता है वो साल का लिखेंगे, क्योंकि मिनिमम 100 days तक उनको काम देना ही देना है. अगर 100 days तक काम नहीं दिया तो भी उनको सैलरी यानी कि जो वेजेस है वो वेजेस तो दिया जाएगा 100 days का, ऐसा माना जाता है, ऐसा किया जाता है. और ये चीज पहले से था, नई गवर्नमेंट आई फिर आया, ऐसा नहीं है, पहले था ही, पहले से चलता था. आफ्टर रिसीविंग जॉब कार्ड इफ द लेबरर्स डज नॉट गेट एम्प्लॉयमेंट देन ही इज पेड एम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस, तो उसको एम्प्लॉयमेंट का अलाउंस मिलेगा जो डिसाइड किया हुआ है. इन शॉर्ट ये किसके लिए है आप लोगों को पता चल गया होगा. हाँ सर, ये तो सिंपल है, नरेगा हमारे इंडिया के जो भी विलेजेस है ये सब विलेजेस का छोटे छोटे जगह पे जाना है और उसके 5 किलोमीटर के एरिया में उन लोगों को काम देना है, यानी उनको पैसा मिलेगा. अब देखो 365 days होते हैं, 100 days का गारंटी वो लोग देते हैं, या तो नहीं मिलेगा काम तो 100 days का पैसा देंगे, तो उससे घर चल सकता है. वो ऐसे रूरल एरिया है जहाँ पे बहुत बहुत सस्ता मिलता है सब, तो घर तो चला सकेंगे. इसलिए ये सब बनाया था, बनाया है और है, और आज से नहीं है, सालों से चलता आया है. खाली नाम बदल दिया, एम्प्लॉयमेंट डे कर दिया 2 अक्टूबर 2009 को, बोलते हैं मैंने कुछ नया किया, कुछ नया नहीं है. आगे बात करते हैं. सेकंड, यही पंडित दीनदयाल उपाध्याय श्रमेव जयंते योजना. अब ये योजना में क्या किया, ये PDPU आप जो यूनिवर्सिटी सुनते हो ना, ये उन्हीं के रिलेटेड सब है, यानी वही कनेक्टेड है सब. दिस स्कीम वॉज स्टार्टेड ऑन 16 अक्टूबर 2014 को आया. सम ऑफ द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस स्कीम वेर टू प्रोवाइड हेल्थ एंड सिक्योरिटी अलोंग विथ गुड मैनेजमेंट, स्किल डेवलपमेंट एंड वेलफेयर ऑफ द लेबर्स अनऑर्गेनाइज सेक्टर एंड टू डेवलप कंडक्टिव एनवायरमेंट फॉर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट. अब ये किसके लिए था, इंडस्ट्रीज को डेवलप करने के लिए, छोटी छोटी इंडस्ट्रीज को डेवलप करो. श्रमेव जयते योजना, यानी श्रम जो काम करते हैं उन लोगों का छोटा छोटा जो थोड़ा मैनेजमेंट करना आए, थोड़ा उन लोगों को हेल्थ और सिक्योरिटी रिलेटेड बातें, ये सब का डेवलपमेंट करने का काम यहाँ पे था. एनवायरमेंट डेवलपमेंट करने का, यानी ऐसा डेवलपमेंट करो जैसे वो लोग खुद कुछ काम कर पाए, धीरे धीरे आगे बढ़ पाए. हाँ जतिन, कुछ बोलना है? जतिन बेटा कुछ बोलना है? सर गलती से वो चालू हो गया. ठीक है, कोई बात नहीं, पढ़ चल. थर्ड से तू चालू कर, भूल गया. हाँ जी, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, इंस्टेड ऑफ अर्लियर रूरल इलेक्ट्रिसिटी प्रोग्राम, दिस प्रोग्राम इज स्टार्टेड विद एन ऑब्जेक्टिव ऑफ प्रोवाइडिंग कांस्टेंट 24/7 इलेक्ट्रिसिटी सर्विसेज इन रूरल एरिया. अब ये क्यों बनाया था, ग्राम ज्योति, देखो नाम से पता चलेगा, ग्राम ज्योति, ज्योति यानी दीप जलाना, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जलाई. वहां पे लिखा है श्रमेव जयते योजना, यानी श्रम काम देना. नरेगा में तो आप लोगों को पूरा समझ में आएगा, कोई भी एरिया में जो यहाँ पे 5 किलोमीटर के अंदर अंदर 100 दिन का काम देना है, 1 मार्क्स में वो पूछते हैं और डिटेल में पूछेंगे तो भी याद आना चाहिए. श्रमेव में काम देना है, उसका हेल्थ और सिक्योरिटी, उसके साथ मैनेजमेंट भी करना है, अच्छा मैनेजमेंट, स्किल डेवलप करनी है उसकी कि वो खुद काम कर पाए, वेलफेयर एक्टिविटीज यानी उसका डेवलपमेंट आज एरिया का होना चाहिए, उसके लिए वहां पे बात हुई. यहाँ पे बात हुई ग्राम ज्योति, ज्योति यानी दीप जलाना, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करना 24/7, सब दिन उनको इलेक्ट्रिसिटी मिलना चाहिए, ऐसा काम शुरू किया. फिर उसके बाद पढ़ बेटा.
दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना, दिस स्कीम वॉज स्टार्टेड ऑन 25th September 2014. मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस प्रोग्राम वॉज टू प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट टू यूथ बिटवीन एज गैप ऑफ 18 to 35. अब यहाँ पे 18 to 35 यानी यंग पर्सन जिसको काम मिलना चाहिए. तो ग्रामीण कौशल्य योजना, कौशल्य यानी उनकी जो कौशल है, उनका जो काम है, उनकी जो क्वालिटी है, उनके हिसाब से उनको काम मिले, उसको एम्प्लॉयमेंट मिले, ऐसा कुछ सोचा गया 18 to 35 ईयर्स वालों को. तो ये ग्रामीण कौशल्य योजना में आया. देखो नाम से पता चल जाता है कि ये सब एम्प्लॉयमेंट के लिए प्रोग्राम्स थे, हैं, सॉरी थे नहीं, अभी भी हैं. लास्ट बेटा, प्राइम मिनिस्टर एग्रीकल्चर इरिगेशन प्रोग्राम. दिस प्रोग्राम वाज स्टार्टेड on 1st July 2015 with an objective of water to every field to increase field productivity, optimum use of available resources and planning of irrigation facilities to agriculture areas. अब देखो ध्यान से, नाम से पता चलता है Prime Minister Agriculture Irrigation Program, यानी agriculture में फायदा हो ऐसा. तो agriculture कब अच्छा हो सकता है? वहाँ पे electricity मिले या water मिले, right? तो यहाँ पे लिखा water to every field, हर फार्मर को अपने फार्म में पानी मिलना चाहिए, ये प्रोग्राम है. और आज से नहीं है, मैं फिर से बोल रहा हूं, ये नाम बदले हैं, पहले भी था, ये सब पहले था. अब कितना लोगों तक पहुंचता है, कितना लोग उसका बेनिफिट उठाते हैं, वो अलग बात है. अब आप यहां पे देखोगे ना तो आप लोगों को लगेगा यार गवर्नमेंट ने तो सब कर दिया, अब लोग क्यों पीछे हैं. तो लास्ट में एक ही बात बोलूंगा, अगर सबके दिल साफ हो जाए, सब लोग ट्रुथ सच्चाई के रास्ते पे चलने लगे ना, तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा. यहाँ पे हर किसी को अपना पेट भरना है, अगर ऐसा सोच रहे ना, इसलिए प्रॉब्लम है. ये पांचों चीजों में देखो क्या है, गांव के हर आदमी को, फैमिली में से एक पर्सन को 100 दिनों का काम मिलेगा ही, नरेगा का रूल है. दूसरी बात आई श्रमेव जयते योजना, जिसके अंदर उन लोगों को अपना डेवलप करने के लिए बात करते हैं, उसकी स्किल डेवलप करो, उसका मैनेजमेंट डेवलप करो और उसको आगे बढ़ने की बात करो, ये दूसरी चीज आई. तीसरी बात आई ग्राम ज्योति, हर गांव में इलेक्ट्रिसिटी होना चाहिए. दुख की बात है, नहीं है, किया तो है लेकिन नहीं है. उसके बाद बात आती है ग्रामीण कौशल्य योजना, जो 18 से 35 साल के लोग हैं, 18 to 35 ईयर्स के लोग हैं, उन लोगों को काम मिलना चाहिए, उसी की तो बात है. तो ये वही है ग्रामीण कौशल्य, उन लोगों के लिए था. इरिगेशन यानी एग्रीकल्चर के लिए पानी चाहिए, पानी आना चाहिए, पानी की बात हो गई. क्यों फटाफट काम नहीं हो रहा है? उसके पीछे अपना स्वार्थ है लोगों का. अगर अपना स्वार्थ छोड़ दो, सही बता रहा हूं, मैंने जो बताया था ना कि ऐसे वर्कफोर्स को यूटिलाइज करो, 5 साल है ना, 5 साल में 50 साल का काम हो सकता है, क्योंकि हमारे पास वर्कफोर्स है, इसीलिए 50 साल का. दिस इज द डिफरेंस. तो अगर मैं पूरे चैप्टर की बात करूं तो पूरे चैप्टर में हम लोग अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में पढ़े. अनएम्प्लॉयमेंट सर. हाँ बेटा. सर जैसे उस दिन हमारे जो काम करने आते हैं ना आंटी, तो वो बता रहे थे कि उनके मतलब वो गांव में रहते थे पहले, तो शादी करने के बाद इधर आए, तो बता रहे थे कि उनके गांव में कोई बहुत बीमार है. तो मम्मी ने, और उसी दिन एक्चुअली हमने न्यूज देखी थी टीवी पे कि गुजरात में जो छोटे छोटे मतलब हर 2 गांव के बीच में एक वो है दवा का खुला है, जिसमें आपको बहुत सस्ती दवाइयां मिलेंगी. तो मम्मी ने बताया आप जांच पूछ करवाओ वहां पे. तो उन्होंने बताया मतलब 2-3 दिन के बाद उन्होंने जांच पूछ करवा के बताया. तो उधर क्या कर रहे, जो दवाई सस्ते में देनी चाहिए ना, वो बोल रहे हैं स्टॉक नहीं है, स्टॉक नहीं, और थोड़े दिन के बाद बहुत महंगे में बेच रहे हैं. अच्छा. हाँ हो सकता है, अपने को जितना पता नहीं है वो पता नहीं है. बाकी हाँ मैं बोल रहा हूँ ना कि लोगों तक पहुंचाना अपने स्वार्थ की वजह से हम लोग अगर छोड़ देना तो बहुत सारा डेवलपमेंट ऐसा ही भी हो सकता है. और दूसरी चीज मैंने जो बोला ऐसा वर्कफोर्स का यूटिलाइज करो, काम हो सकता है. तो
हमने जो अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में पढ़ा ना, वो अनएम्प्लॉयमेंट ऑटोमेटिक रिड्यूस हो जाएगा. 5 साल में इंडिया बदल सकता है अगर वो फोर्स का यूज कर दिया तो. इन शॉर्ट लास्ट में मुझे इतना ही बोलना है. आज का लेक्चर जो पढ़ लिया जिसने और आज का लेक्चर जिसने देख लिया, तो मैं इतना तो गारंटी दे सकता हूँ कि उसको आज के लेक्चर में पूरे चैप्टर का ओवरऑल व्यू मिल जाएगा. आज तक कुछ भी नहीं देखा होगा ना, चलेगा, लेकिन आज का पूरा लेक्चर जिसने देखा होगा उसका 100% क्लियर हो जाएगा. चलो ठीक है, यहाँ पे मैं लेक्चर को ओवर करता हूँ क्योंकि थोड़ा ही टाइम है, तो यहाँ पे मैं करता हूँ स्टॉप. बाय बाय. अच्छा.